What's happening guys? My name is Ito और तुम खेल रहे हो PUBG। और मुझे मेरे दोस्त ने चैलेंज दिया था कि अरंगल में जोजोपुर में उतरना और बिना बिना चिकन डिनर लेके आना। मैं कल क्रेट ओपनिंग की वीडियो बना रहा था, लेकिन मेरे टेक्निकल एरर आ गई थी, इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाया वो क्रेट ओपनिंग की। उसमें से मुझे ये मिस्टिक पायरेट हेलमेट और ये कुर्ता मिला। ये कुर्ता मिला मुझे। और देखो सबको मुझे फॉलो करना है क्योंकि मेरे सर पे ताज है। सबको मुझे फॉलो करना है, मेरे सर पे ताज है। मेरे सर पे ताज है। सबको मुझे फॉलो करना है, मेरे सर पे ताज है। सबको मुझे फॉलो करना है, मेरे सर पे ताज है। हम जाएंगे जोजो। ये हम जाएंगे जोजो पूल। यस, हम जाएंगे जोजो पूल। यस, हम जाएंगे जोजो पूल। ये देखो देखो, हमारे सर पे ताज है। देखा, हमारे सर पे ताज है। लोगों को लगा कि मैं नहीं पहुंचा पाऊंगा। वो लोग गलत निकले। ये क्या दिख रहा है? इसका पेट दिख रहा है। देखो, पेटू हो गई है साली, मोटी मोटी हो गई है मेरी कैरेक्टर। कुछ खिलाना पड़ेगा, चिकन डिनर खिलाना पड़ेगा। चिकन खिलाना पड़ेगा, मुर्गी खिलानी पड़ेगी इसको। बाइसोन और है ये फ्रैग ग्रेनेड हमें बहुत काम लगते हैं, तो इसलिए 2-3 ग्रेनेड तो उठाना ही चाहिए। मैं आज पहली बार बाइसन को फ्लैश सर्कल में करूँगा, ठीक है। आज मैं बाइसन को ड्रॉप नहीं करूँगा, ठीक है। चैलेंज करते हैं हम ऐसा। इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। नहीं, अबे वो नंबर 1 कहाँ पे गया? एक बंदा है, कहाँ पे है? आई हैव नो आइडिया, लेकिन एक बंदा है, मुझे उसकी आवाज़ सुनाई दे रही है। नीचे लगता है। इसकी माँ की आँख। देखा आप लोगों ने इसका रिकॉल कहाँ पे? फायरिंग स्पीड। ये ले लेते हैं। तो मैंने 2 कंपेंसेटर क्यों लिए? एक ही चाहिए हमें। हम चैलेंज करते हैं बाइसोन का। ये भागो, ये भागो, ये भागो, ये भागो।
ए, मेरा ताज कहाँ पे गया? ए, मेरा ताज कहाँ पे गया? आ गया, देखो मेरा ताज आ गया। लेकिन हमें हेलमेट की भी ज़रूरत है। हेमलेट की ज़रूरत पड़ेगी हमें, हेमलेट। ओए, लेवल 3 का वेस्ट। कहाँ पे है बंदा? 4x ले लेते हैं और 6x भी ले लेते हैं। अबे यार, oh no, at this moment the team knew he fucked up. और यहाँ पे ये हम लोग, ओए ओए, हाँ ले ले, एक हम भी ले ले। अबे गेम थी, लेकिन जो डाउन से जो पड़ी हुई गन होती है ना, कभी कभी उसमें से हमें गोलियां भी मिलती है। आपको तो पता ही होगा। ये बिशू, ये क्या है? स्कॉर्पियन। उसको मेरी लोकेशन पता हो गई। कार ले लेते हैं, क्या जाता है, क्या बोलते हैं। और यहाँ पे ये पूरी की पूरी ड्रॉप कर देते हैं, क्या बोलते। AKM में, और AKM में होलवे रखते हैं और उस कैरल में 6x लगा देते हैं, क्या बोलते हैं। क्या विचार आपके? कब से कोई फायरिंग कर रहा है, लेकिन उसकी दिख ही नहीं रहा, लोकेट ही नहीं हो रहा है। ये एक और 6x, वाह। ओ, वहाँ पे है। स्कारल लेकर मार रहा है, उसकी खैर नहीं है। अभी रश करते हैं, क्या बोलते हो भाई लोग? रश करा। ओके, उसने नॉक कर दिया उसको। पट से हेडशॉट लगाऊंगा। अबे वो एक तो मेरा किल ले लेता है साला। उसके कपड़े भी नहीं छोड़े। हेडशॉट से हेडशॉट। M4। एनर्जी ड्रिंक ले लेता हूँ मैं।
मेरे सिर पे ताज अभी नहीं है। क्रिट कहाँ ये रही, सालों ने सब कुछ लूट लिया, कुछ नहीं रहने दिया। एम्पायर वहाँ पे दाशिया है। उन लोगों को लूना तो वो भाग के जाएगा और देखेगा कि कुछ नहीं है। कोई रेंग रहा है। वॉइस अलर्ट। स्टे अलर्ट। कोई आ रहा है, कोई आ रहा है। चाहिए उस नंबर 1 को भी लेना है। आजा साले आजा। मजा बंदा है वहां पे, एक और बंदा। अच्छा हेडशॉट। इसने मेरा किल चोरी किया सारी। तो भाई साहब M4 ले लेता हूँ और वहां पे है वो बंदा। एस का पट से हेडशॉट लगाऊंगा। स्नाइपिंग करते हैं, चलिए ऊपर जाके स्नाइपिंग करते हैं। एक गोरी लड़की, एक गोरी लड़की।
मैंने यहाँ पे कुर्ता एक्सचेंज कर लिया। ये देखिए मेरा कुर्ता ऐसा बन गया। ही ही। उसका देखो ये कैसा लगता है। बंदा बंदा बंदा। No! No, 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 no. हाँ, मैं इसको गिराता हूँ। वो चला गया साला कुत्ते का भी नहीं। ओए वहाँ पे ओए कॉम्पेंसेटर भी लगा हुआ है। अबे ये निकल। उसके पास हेमलेट है क्या? हाँ है। उसके पास भी है। उसके पास वो गिल। मैं इनका लीडर हूँ। ये देखो कैसा लग रहा है। जो लोगों को ये सब कुछ समझ में आता है वो तो समझ चुके होंगे। ये देख सकते हो। ही। मैं एक काम करता हूँ, मैं इस नंबर 2 को मार देता हूँ। क्या बोलते हो? कहाँ पे? अच्छा यहाँ पे। यहाँ ये उस नंबर 1 को लेफ्ट करके हम लोग उस तरफ। मर गया साला। और कुछ और उसका नाम है, उस लड़के का नाम आप पूछोगे तो उसका नाम है मयूर। कहाँ पे? मैं तेरा चाचा लगता हूँ क्या? मैं तेरा चाचा लगता हूँ? ये जा भड़ में, ये जा ये जा ये जा ये जा ये जा। इतना सारा भड़ में जाने की चीजें लेके बैठा था मैं। हाँ वो कर देता हूँ। मैं नंबर 2 को ले लेता हूँ मेरे साथ। आजा। ओए हम मिडल में ही है। यहाँ पे ज्यादा बंदा बंदा था। कहाँ? वहाँ पे मुझे पता है तो कहाँ पे है। कार 98 लेके बैठा है।
पिछवाड़े पे मारेंगे हम वो लोग। वो बोलता था कि मैं नूब हूँ, ये वीडियो देख के उसको पता चल जाएगा कि मैं नूब हूँ क्या प्रो हूँ। मुझे नूब बोलता था साला। अब बताता हूँ कौन प्रो है और कौन नूब है। हाँ आजा बच्चू आजा आजा आजा, कहाँ पे? हाँ तुझे बताता हूँ मैं। अच्छा ये है, गाना बजाता है। गाना बजा दिखते हैं क्या हम लोग? गाना बजाता है साला। पी ले और एक रेड बुल पी। दारू पीती है साली। नंगा नाच टेडी के सामने होगा नंगा नाच। एक चीज करके दिखाता हूँ। मुझे उस मयूर को हट तेरी काकी डाल। वहां पे बंदा है। कौन है? रुक रुक आया। आया बोला ना, हेडशॉट खाना है ना, चुपचाप खा लेना, ठीक है? कहाँ से बोलता था बे? बोल। अब दिखा, बस मुंह दिखाई कर उससे। अब तू सिर्फ मुंह दिखाई कर। कहाँ पे? कहाँ पे है साला? ये पागल है। ये कहाँ पे जा रहा है नंबर 1? वहां पे बंदे थे, मुझे लगता है वहां पे रश करते हैं हम लोग। नंबर 3। आजा तेरी तो, आजा। क्या बोलता है? हट तेरी कुत्ते। भाग भाग, अब थोड़ा तो भाग। ले ले, फर्स्ट एड लगा ले। मैं ये ससु क्यों वहां पे गया? वहां पे कोई रह गया था इसका। और ये नंबर 3 भी मर चुका, और ये नंबर 2 भी वहां पे था, लेकिन उसने उसको रिवाइव नहीं किया। अब उसमें मैं क्या कर सकता हूँ? और देखो नॉकआउट हो गया तो ऑफलाइन हो गया साला। बोलता है मैं तो बहुत बड़ा प्रो हूँ। उस मयूर को तो मैं बता के रहूंगा। मयूर, हाँ आ तो साले मयूर, तुझे कयामत दिखाता हूँ मैं। वो इस मैच में नहीं खेल रहा है, लेकिन ये वीडियो देखकर
उसको तो कयामत याद आ जाएगी। अरे नंबर 2 क्यों नहीं आ रहा? लगता है ये भी ऑफलाइन। मैं अकेला ही बचा हूँ और अभी मैं क्या करूँ? मुझे तो कुछ पता ही नहीं चल रहा कि मैं क्या करूँ। ये कैसा लगता है? ये अच्छा नहीं है, यही अच्छा लगता था। ये नंबर 2 ये भी ऑफलाइन हो गया। मैं अकेला हूँ। अभी मैं उसको बचाने कैसे जाऊँ? आप ही बताइए गाइस। ड्रॉप पे कोई होगा। हो स्क्वाड वर्सेस 16 वर्सेस ट्रायो। 16 वर्सेस ट्रायो की सिचुएशन है। वो बंदा दिख रहा था गाड़ी के साथ खड़ा हुआ। स्मोक है मेरे पास। ओए कौन है ये? पट से हेडशॉट। किसको खाना है पट से हेडशॉट? मुंह दिखाई कर बस तू मुंह दिखाई कर। अच्छा मुंह दिखाई कर दी तूने। अच्छा बच्चू, उसको ये लग रहा है कि मैंने उसको नहीं देखा, लेकिन वो नहीं जानता हमारी आंखें कानून की आंखें हैं और कानून की आंखों से कुछ भी मिस नहीं होता। नुबड़ा साला। अबे यार 16 वर्सेस 16। सोलह वर्सेस 16 की सिचुएशन। वाह बे सब नेट डालेगा पक्का लगता है मुझे। ये पक्का नेट डालेगा। आया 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 आया। आया chicken dinner, winner, chicken dinner, winner, chicken dinner, winner, MVP, winner, chicken dinner, winner, good dinner, winner, yeah! Winner, chicken dinner, winner, chicken dinner, winner, chicken dinner, winner, chicken dinner, winner, the Vancouver. 11 kills. ये इसे बोलते हैं प्रो प्लेयर। हाँ ओ ये अच्छा सिर्फ 800 मिलेंगे। अच्छा ये भी आ गए। और कुछ और इस वीडियो के लिए बस इतना ही। बाय बाय।